एक तरफ है झुकी हुई कमर, कीचड़ में सने हुए लेबर और कछुए जैसी रफ्तार। दूसरी तरफ है महिंद्रा प्लांटिंग मास्टर पैडी 4RO की आधुनिक ताकत। इसमें 5 स्टेप प्लांटिंग डेप्थ एडजस्टमेंट है जो हर पौधे को एकदम सही गहराई पर लगाता है। स्मार्ट किसान अब मेहनत से नहीं, दिमाग से काम कर रहे हैं। रुपाई में जो फिनिशिंग ये मशीन देती है वो इंसानी हाथों से मुमकिन ही नहीं। दुनिया आगे निकल चुकी है, आप भी अपनी रफ्तार बढ़ाइए। रुपाई का नया तरीका आ गया है। महिंद्रा फार्म मशीनरी के डीलर से आज ही संपर्क करें।